पूरा साल फूल चाहिए तो सदाबहार लगा लो। चलो लगाते हैं। इसको लगाने के दो तरीके हैं। पहला, बड़े पौधे से एक कटिंग ले लें और दूसरा, उसके नीचे छोटे छोटे पौधे आपको मिल जाएंगे, उनको बड़े आराम से हिला हिलाकर निकाल लें। कटिंग को भी दो तरीके से लगा सकते हैं। पहला, पानी में रख दें, पानी में इसकी रूट्स बहुत जल्दी उगती हैं। दूसरा, एक गमले में आधी कंपोस्ट और आधी मिट्टी लें और टहनी पर एलोवेरा जेल लगाकर इसे उसमें लगा दें।